अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि सब खैर खैरियत से होंगे। जनाब, ये जो आपको बाइक सामने नज़र आ रही है, ये होंडा 125 CG 2011 मॉडल। और ये दिखाने का मतलब ये है कि ये टोटल जेन्युइन 2023 में भी बिल्कुल ज़ीरो है। और ज़रा चेक करें इसकी कंडीशन। और बड़ी स्लो करके वीडियो बनाई है यार, मज़ा आएगा इंशाल्लाह। अगर इसका मज़ा आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये सारी जेन्युइन है A to Z। मज़ा लें ज़रा इसका। क्या बात, क्या बात। ये जिस तरह वीडियो बनाई है ना, इस तरह कोई भी नहीं बनाता, बिल्कुल स्लो करके। इस इसमें ना मैं आपको हर चीज़ अकेली अकेली जिसे कहते हैं ना, मैं चेक करवाऊंगा आप। ठीक है, मज़ा आएगा इंशाल्लाह। ये देखिए कैसी प्यारी चीज़ है। ये 2023 शुरू हो गया है, ठीक है, और ये 2011 मॉडल है। मज़ा आए तो यार वीडियो को लाइक कर देना यार प्लीज़। बेसिकली हम होंडे तैयार करते हैं, लेकिन ये तैयार नहीं है। हम हर तरह की बाइक तैयार करते हैं, ठीक है, और ये तैयार नहीं है, टोटल जेन्युइन है। 2011। क्या बात, क्या बात। ये वो वाली बात है, मज़ा ना आए तो पैसे वापस। 2011 टोटल जेन्युइन A to Z। कलर भी इसका नीट एंड क्लीन, कहीं से भी कोई स्क्रैचेस वगैरह नहीं है। इसका जरा मीटर चेक कीजिएगा। लो जी, मज़ा आ रहा है कि नहीं, ये दसो पंजाबी। क्या बात, क्या बात। आय हाय हाय, क्या बात है, क्या बात। लेकिन एक बात ज़हन में रखिएगा, ये नॉट फॉर सेल है, सेल नहीं है। और अक्सर मेरे पास बाइकें फॉर सेल होती हैं, लेकिन ये नॉट फॉर सेल है। ये मेरे दोस्त हैं, उनके पास है। मैंने कहा चलें आज आपको रिव्यू दूं इसका। सलेंसर भी नीट एंड क्लीन, क्या बात है। क्या बात है जी, क्या बात, क्या नज़ारे हैं यार। होंडा के लवर, ठीक है जी, मज़ा आया। क्या बात है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो यार लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह।